क्या आप जानते हैं कि पृथ्वी पर एक ऐसी भी जगह मौजूद है जहां पर आज तक कभी भी बारिश ही नहीं हुई है। हम बात कर रहे हैं पृथ्वी की सबसे सूखी जगह अटाकामा डेजर्ट के बारे में। दक्षिण अमेरिका के चिली देश में स्थित इस रेगिस्तान में औसतन पूरे साल में मात्र 1 मिलीमीटर या फिर इससे भी कम वर्षा होती है, और कुछ क्षेत्र तो ऐसे भी हैं जहां पर तो आज तक बारिश ही नहीं हुई है, जिसकी वजह से यह पृथ्वी की सबसे सूखी जगह बन गई है। ऐसी ही इंफॉर्मेटिव वीडियो के लिए हमारे चैनल रघुमान फ्लिक्स को सब्सक्राइब करें।